हेलो एंड वेलकम बैक टू सपोर्ट मिराज। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि वीडियो एडिटिंग के लिए एक शानदार पीसी बिल्ड कैसे करते हैं। जल्दी से जान लेते हैं कि हमारे लिए बेटर क्या है, डेस्कटॉप या फिर लैपटॉप। हेलो जारवेस। हेलो सर। अच्छा, तो मेरे सामने रखे हुए डेस्कटॉप और लैपटॉप का मुझे स्पेसिफिकेशन बताओ। ओके सर, ये रही आपके सामने। अच्छा, तुम्हें क्या लगता है वीडियो एडिटिंग में कौन सा फास्ट होगा? क्या सर आप एक प्रैक्टिकल वीडियो रेंडरिंग दिखना चाहेंगे? हाँ, क्यों नहीं। क्लोज। लैपटॉप की लोडिंग स्पीड भी कम है सर। अभी वीडियो रेंडरिंग चल रही है, इसमें कुछ टाइम लगेगा। जब तक लैपटॉप वर्सेस डेस्कटॉप कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं वो कर लेते हैं। अगर आप मैक्सिमम ट्रैवल करते हो तो आपको एक एक्सपेंसिव लैपटॉप खरीद लेना चाहिए, लेकिन उसमें इजीली अपग्रेड नहीं कर सकते। कुछ लैपटॉप तो इतने कॉम्पैक्ट होते हैं कि उनके अंदर रैम या इंटरनल पार्ट को अपग्रेड करने का ऑप्शन नेक्स्ट टू नल होता है। मान लीजिए कि आपके लैपटॉप में 8 GB रैम है और आप 8 GB और डालना चाहते हैं, तो अगर आपके लैपटॉप में 8 GB का अनदर स्लॉट होगा, यानी कि नेक्स्ट रैम स्लॉट होगा, तभी आप उसमें रैम इंस्टॉल कर सकते हो। वरना आपको 16 GB की रैम डालनी पड़ेगी और जो 8 GB की बच जाएगी उससे आप दिवाली मनाना। अगर आप वाकई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी वीडियो एडिटर बनना चाहते हो तो लैपटॉप आपके लिए बिल्कुल सही नहीं है, क्योंकि हम युगों युगों से देखते आ रहे हैं हर साल सॉफ्टवेयर अपडेट होती ही उसका पीसी रिक्वायरमेंट डबल हो जाती है। हम सब अच्छी तरह जानते हैं कि लैपटॉप को अपग्रेड नहीं किया जा सकता। एग्जाम्पल के लिए एडोबो प्रीमियर प्रो पीसी रिक्वायरमेंट 2017 में 8 GB रैम था और आज की डेट में 32 GB हो गया है। और एडोबी हमें रिकमेंडेड करता है अगर आपको 4K वीडियो एडिटिंग करनी है तो आपके लिए 64 GB रैम बेस्ट होगा। जब तक वीडियो रेंडर होता है तब तक के लिए हम थोड़ा सा वेट करते हैं। चलिए हम मिलेंगे इस ब्रेक के बाद। द टास्क कंप्लीटेड सर। डेस्कटॉप पीसी जीत गया है। मेरा आपके लिए सुझाव है कि आप भी अच्छी स्पीड के लिए एक पीसी बिल्ड करें। ओके जारवेस, मुझे इन दोनों का प्राइस बताओ। ये रही आपके सामने। मुझे लगता है सर आपके लिए डेस्कटॉप बेहतर है। यस यस यस। तो फिर बात करते हैं पीसी की। और पीसी कैबिनेट को ओपन करना बहुत ही आसान है और सिस्टम पार्ट को अपग्रेड करना इससे भी आसान है। मैंने एक बहुत अच्छा पीसी बनाया है जिसे आप हाई स्पीड और लंबे समय तक यूज कर पाओगे। अभी आपका बजट कम भी है तो भी आप इस सिस्टम को बिल्ड कर सकते हो। पहले आपसे कहूँगा कि आप अपने बजट और अपने इनकम पर ध्यान दें। वीडियो एडिटिंग के लिए कम से कम इंटेल i7 9th जनरेशन और AMD Ryzen R7 2700X सेकेंड जनरेशन होना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि बाकी पार्ट तो कभी भी अपग्रेड किए जा सकते हैं। अपना मेन पैसा CPU में जाना चाहिए। इंटेल के CPU इतने महंगे होते हैं कि उनको खरीदने में हमें हमारी एक किडनी बेचनी पड़ सकती है, और AMD हमें वैल्यू फॉर मनी परफॉर्मेंस देता है। और ये बात हम यूं ही नहीं कह रहे हैं, हमने हर जगह देखा है। YouTube पर, इंटरनेट पे AMD का बहुत ही पॉजिटिव रिव्यू है। हर कोई इसे वैल्यू फॉर मनी बताता है और इंटेल से सस्ता बताता है। अगर प्राइस के हिसाब से देखा जाए, जो परफॉर्मेंस हमें AMD से मिल जाती है वो परफॉर्मेंस उतनी ही प्राइस में इंटेल हमें कभी नहीं दे सकता। तो आइए कम से कम बजट में AMD Ryzen 7 2700X पर पीसी बिल्ड करते हैं। CPU हमारा Ryzen 7 है जिसका प्राइस लगभग 21,000 रुपये है।
और इसमें हम कंप्रोमाइज नहीं कर सकते। याद रखिए ये CPU सेकंड जनरेशन होना चाहिए। नंबर 2, अभी हमारा ग्राफिक कार्ड का बजट नहीं है और CPU में इंटीग्रेटेड ग्राफिक कार्ड भी नहीं होता है, तो मजबूरन हमें NVIDIA का GT 710 ग्राफिक कार्ड यूज करना पड़ेगा, क्योंकि बिना ग्राफिक कार्ड के हमें डिस्प्ले व्यू नहीं मिलेगा। तो ये यहाँ पे मैंडेटरी है। नंबर 3, और इसमें हम Asus EXA 320 गेमिंग मदरबोर्ड का यूज कर रहे हैं, जो कि कंपैटिबल है Ryzen सेकंड जनरेशन के सभी CPU के साथ एंड 64 GB रैम भी सपोर्ट करता है। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि इस मदरबोर्ड के साथ हम ओवरक्लॉकिंग नहीं कर सकते। अगर हमारा बजट अच्छा है तो हमें कुछ बड़े मदरबोर्ड पर जाना चाहिए, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। लेकिन अभी हमारा बजट इतना नहीं है तो हम इसी मदरबोर्ड के साथ जाना पसंद करेंगे। अभी हम 16 GB Corsair Bengenis 24 MHz पे चलने वाली रैम यूज कर रहे हैं। इससे फास्ट रैम अभी हम इस मदरबोर्ड पे इंस्टॉल नहीं कर सकते। अगर आपका बजट कम है तो आप 8 GB रैम इंस्टॉल भी कर सकते हो। नंबर 5, OS इंस्टॉलेशन के लिए हम इसमें WD Green की 240 GB SSD यूज कर रहे हैं। नंबर 6, और स्टोरेज के लिए WD 1 TB हार्ड डिस्क भी यूज कर रहे हैं। नंबर 7, Corsair 450 वाट पावर सप्लाई विद Corsair कैरी वाइड मिड टावर गेमिंग केस ले रहा हूं। ध्यान देने वाली बात यह है कि स्मॉल और चीप कैबिनेट ना लें, क्योंकि अगर मदरबोर्ड बड़ा होगा और हाई लेवल का आप ग्राफिक कार्ड यूज करोगे तो कंपैटिबिलिटी और स्पेस की कमी आ सकती है। अगर आप जल्दी अपग्रेड नहीं करते हैं तो आप किसी भी लो प्राइस कैबिनेट के साथ जा सकते हैं, पर मेरा बजट अभी ये कैबिनेट ले सकती है, तो मैं ये सिलेक्ट करने वाला हूँ। नंबर 9, वाईफाई एंड कीबोर्ड माउस में आपका 1000 से 1500 रुपये तक जा सकते हैं, तो मैंने अपने इस बजट में कुछ एक प्रोडक्ट खरीदे हैं। नंबर 10, डिस्प्ले में मैं Acer Blackit फुल HD मॉनिटर ले रहा हूँ। आपको मेरा पर्सनल रिकमेंडेशन है कि ब्रांड कोई सा भी हो, आपके बजट में कम से कम फुल HD डिस्प्ले होनी चाहिए। अभी मेरे पास इतना ही बजट था, लेकिन 3 महीने बाद मैं GTX 1660 Ti 6 GB ग्राफिक कार्ड भी लेने वाला हूं और 16 GB रैम अपग्रेड करने वाला हूं। इस पीसी की कीमत लगभग 80,000 से ऊपर हो जाएगी, और जो मेरी नेक्स्ट ईयर अपग्रेडेशन होगी वो होगी Asus ROG Hero X570 ATX मदरबोर्ड, जिसकी कीमत लगभग 40,000 के अराउंड रहती है, और एक LG का 4K 27 इंच मॉनिटर जो कि लगभग 30,000 रुपये का आता है। तो ये हमारी नेक्स्ट ईयर अपग्रेडेशन होगी। अगर मैं अपनी कॉस्ट को देखा जाए तो ये करीब 1.5 लाख से ऊपर पहुंच चुकी होगी। तो ये हो गया मेरा ड्रीम पीसी 2 साल में बिल्ड।